कंफर्टेबल है? कंफर्टेबल है? काफी 50% खुल गया। अभी जब आया था तो अटक रहा था एकदम। खुला है? कितना खुला? काफी 50% 50% खुल गया। अभी जब आया था तो अटक रहा था एकदम। अभी जब ये सर आए थे तो इनका हाथ नहीं खुल रहा था। सच बताना। बिल्कुल बहुत बढ़िया है। काफी दिखा। ये देखो जी, बिल्कुल एकदम बढ़िया हाथ काम कर रहा है जी। अभी जस्ट जब आए थे तो इनको कह रहे थे कि लग रहा जीना ही बेकार है, इतना दर्द हो रहा कि नहीं। बिल्कुल बोल रहा था मैं कि जीना बेकार है इतना दर्द से। अब यहाँ आने के बाद बहुत बढ़िया हो गया, बेटर।